Good morning, students. How are you all today? I hope you all are fine and doing your studies at home very carefully. So today we will discuss two exercises, exercise 3.2 and exercise 3.3. In exercise 3.2, we will see when we multiply any number by 10, 100, 1000, we can get the answer very easily. Now, here I am showing you how you can multiply any number by 10, 100 or 1000. Look, student. I am taking here an example. You have studied in your previous classes in grade 3 that when you multiply any number by 10, you simply put the 0 in the right side of the given number. And when you multiply it by 100, you put 2 zeros in a number on the right side. Like I am taking here an example of 4 digit number 4693. मैं यहाँ मल्टीप्लाई कर रही हूँ इसे 10 से. जब मैं इसे 10 से मल्टीप्लाई करती हूँ तो मैं क्या कर रही हूँ, मैं 4693 को 1 से मल्टीप्लाई करके इजीली जितने जीरो आपके हैं उसको पीछे लगा देती हूँ. दैट इज जब आप 4693 को 10 से मल्टीप्लाई करते हैं तो आपका आंसर क्या आता है, 46930. सिमिलरली जब आप 4693 100 से मल्टीप्लाई करेंगे तो आपको क्या करना है, जस्ट यू हैव टू मल्टीप्लाई दिस नंबर बाय दिस नंबर. 4693 इंटू 1 इज 4693 एंड आफ्टर देन यू हैव टू पुट 2 जीरोस. देयर वी हैव. नाउ पुट द कॉमास अकॉर्डिंग टू द नंबर. दिस इज 4,69,300. तो सिमिलरली स्टूडेंट्स यू कैन मल्टीप्लाई दिस नंबर बाय thousands also. I am showing you how you can do this. Suppose I am multiplied here 4693 into 1000. The answer will be 4693 and 3 zeros will be there. So put the commas. Here answer is 46,93,000. Now I am taking in another example and moving multiplied by 30 or 40 or 50 so that you can be able to understand this concept very easily. Now I am taking here the number 36 और मैं यहाँ इसे multiply कर रही हूँ 40 से. ये कितना easy है मैं आपको बताती हूँ. 36 को मैं 4 से multiply करती हूँ, only 4 से 36 multiplied by 4. यहाँ 4 की table बोलेंगे, 4 1s are 4, 4 2s are 8, 4 3s are 12, 4 4s are 16, 4 5s are 20 and 4 6s are 24. So we will write here 24. Now 4 3s are, yes it is 12 and 12 plus 2 it is 14. So answer is 144. 36 को 4 से multiply करने पर 144 आया और ये 0 हमने as it is लगा दिया. Answer is 1440. सिमिलरली आप जब इसे 400 से मल्टीप्लाई करेंगे तो आपका एक और जीरो बढ़ जाता है और हमारा कॉमा यहाँ शिफ्ट हो जाएगा. आंसर विल बी 14,400. जब आप इसे 4000 से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या होगा, आपने 36 को 4 से मल्टीप्लाई तो कर ही रखा है तो रिजल्ट तो 144 ही आएगा. जीरो कितने हैं टोटल, 1, 2, 3. सो यू विल पुट द सेम जीरो इन द आंसर. द नंबर ऑफ जीरो सेम विल बी इन द आंसर ऑल्सो. सो here is the answer, 1,44,000. Okay. Now we will see some facts based on multiplication. Here are some facts. First fact is when we multiply any number by 0, it gives us 0. आप किसी भी number को, suppose मैं यहाँ 15 ले रही हूँ, अगर आप 0 से multiply करते हैं तो answer क्या आएगा आपका, 0. किसी भी नंबर को, चाहे वो 3 डिजिट हो चाहे वो 4 डिजिट हो, लाइक 365 इंटू 0 इट ऑल्सो गिव्स 0. ओके, चाहे कितना ही लार्ज नंबर क्यों ना हो, अगर आप 0 से मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो आंसर विल बी 0 होगी. सेकेंड इज इफ यू मल्टीप्लाई एनी नंबर बाय 1 इट गिव्स द नंबर इटसेल्फ, रिजल्ट इज नंबर इटसेल्फ. हियर आई एम टेकिंग अ 2 डिजिट नंबर 42, multiplied it by 1, answer will be 42 because we are taking the value of 42 only one time. हम यहाँ इस नंबर की वैल्यू वन टाइम ले रहे हैं. 300 इंटू 1, जब हम 300 को 1 से मल्टीप्लाई करेंगे 300 वन जार 300,
Students, you all have remembered your tables of numbers from 1 to 15. 15 ones are 15, 14 ones are 14. So number, it gives the value of one time when we count, it gives the number itself. Okay. Now third fact is, order of number doesn't matter in multiplication and addition. मैंने आपको addition वाले chapter में भी समझाया था, जब two numbers आप add करते हैं तो order of numbers change करने पर भी उनके answer में कोई effect, कोई changes नहीं आते हैं. जैसे मान लीजिए आप 15 plus 15 into 2 कर रहे हैं तो answer क्या आएगा, 15 2 सा 30. और अगर आप 2 को 15 से multiply करेंगे तब भी आंसर क्या आएगा, 2 15 30. सो हमारे आंसर पर तो कोई चेंजेस आए नहीं. सो ऑर्डर ऑफ द नंबर डजेंट मैटर इफ यू आर मल्टीप्लाइंग और एडिशन ऑफ डूइंग एडिशन ऑफ एनी नंबर्स. आर फोर्थ फैक्ट इज, व्हेन थ्री नंबर्स आर गिवन टू अस फॉर मल्टीप्लीकेशन, जब आपको तीन नंबर मल्टीप्लीकेशन के लिए दिए हुए हैं, जैसे 2 3 5, हमें ये तीन नंबर मल्टीप्लाई करने हैं, हम इनमें से किन्हीं भी दो नंबर्स को ग्रुप कर दें और तीसरा नंबर हम बाद में मल्टीप्लाई करेंगे तो भी आंसर वही होगा जब हम किसी और नंबर का पेयर बनाकर ग्रुपिंग करते हैं. जैसे मान लीजिए मैं 2 into 3, पहले मैं 2 और 3 को मल्टीप्लाई कर दूं, बाद में 5 को करूं, या दूसरा मेथड क्या है, मैं 2 और 5 को पहले मल्टीप्लाई कर लूं और फिर बाद में 3 को मल्टीप्लाई करूं, या मैं 3 और 5 को पहले कर लेती हूँ मल्टीप्लाई इन अ ब्रैकेट और फिर 2 को कर लेती हूँ लास्ट में. नाउ वी विल सी द रिजल्ट, 2 into 3 6, 6 into 5 30. ओके, नाउ 2 into 5 2 5 is 10, एंड 10 into 3 10 3 is अगेन 30. इट इज 3 5 is 15, एंड 15 2 is 30 अगेन. So students, as you can see, I have changed here the grouping of numbers, but it doesn't matter because your answer will remain the same. Multiplication or addition में ये property आपकी कौन सी property कहलाती है, it is called associative property. आप किसी भी order में अपने number को multiply कर सकते हैं. Now our fifth fact is, suppose we have three numbers like this, 2 3 5, and the number is given us like this, 2 plus 3 multiplied by 5. When two operations are given in a same question, जब आपको एक ही question में solve करने के लिए दो दो operation दे रखे हो, कौन कौन से basic operations है यहाँ, addition and multiplication, तो आप इन्हें two different ways से solve कर सकते हैं. I am going to show you how you will do this. नाउ सबसे पहले मैं आपको बता दूं, जब किसी क्वेश्चन में टू ऑपरेशंस होते हैं तो उसे हम डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी कहते हैं. डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी, इसे हम डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी क्यों कहते हैं, क्योंकि ये जो 5 है ये डिस्ट्रीब्यूट कर दिया जाता है 2 के साथ भी और 3 के साथ भी, बिकॉज इस 5 पर इस 2 के साथ और इस 3 के साथ ऑपरेशन लगा हुआ है. यहाँ 5 जो है वो मल्टीप्लाई है 2 के साथ भी और 3 के साथ भी. सो आई एम गोना शो यू हाउ यू विल डू दिस इन टू डिफरेंट वेज हाउ यू विल गेट द आंसर. फर्स्टली आई एम राइटिंग हियर 2 plus 3 multiplied by 5, एंड हियर इज द अनदर वे, 2 plus 3 multiplied by 5. सबसे पहले मैं ये वाला मेथड सॉल्व करके बताती हूँ आपको. पहले मैं 2 को मल्टीप्लाई करती हूँ 5 से, एक ब्रैकेट में ले लेती हूँ, बीच में मेरा साइन है प्लस का, फिर मैं 3 को मल्टीप्लाई करती हूँ 5 से. इट इज कॉल्ड द डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी ऑफ मल्टीप्लीकेशन ओवर एडिशन. ओके, नाउ 5 2 2 5 10, एंड 3 5 15, टोटल इज 10 प्लस 15, इट इज 25. नाउ हियर कम्स द सेकेंड वे, 2 plus 3 it is 5, and into 5, 5 5 is 25.
So students, you can see 25 and 25. In both case, your answer will remain same. It will not change. That means, अगर आप इस तरह से करना चाहते हैं, तो आप ऐसे भी कर सकते हैं. और अगर आप इस तरह से इस question को solve करना चाहते हैं, तो आप ऐसे भी कर सकते हैं. अगर आपके पास distributive property वाले question हैं, तो आपके पास two ways हैं, two methods हैं उस question को solve करने के लिए. So students, hopefully this video is useful for you all. Now you are able to do these sums in your notebook. Till then, goodbye, take care and do your studies very well.